जलाए। होता है जब अंधेरा माँ रोशनी दिखाए, होता है जब अंधेरा माँ रोशनी दिखाए। और उपकार हम पे माँ का कैसे उतारा जाए, उपकार हम पे माँ का कैसे उतारा जाए, उपकार हम पे माँ का कैसे उतारा जाए, उपकार हम पे माँ का कैसे उतारा जाए। सजनों, पूरी रात एक माँ अपने जिगर के टुकड़े को, अपने लाल को अगर बाथरूम कर देता है, उसको दूसरी करवट सुला देती है वो माँ। और पूरी रात उस कीले में आप सोती हैं और अपने जिगर के टुकड़े को पूरी रात सूखे में सुलाती है। और उसके बाद भी अगर बाथरूम कर देता है, दोनों साइड अगर गीली कर देता है साथियों, तो वो माँ अपने जिगर के टुकड़े को अपनी छाती पे सुलाती है। क्या बात। साथियों, धन्यवाद भाई रंगा साहब, बड़ा भाव है भाई का, बहुत इनाम दे चुके हैं। साथियों, भगवान की दया से, बाबा पीर की दया से, आप लोगों के आशीर्वाद से सब चीज है, लेकिन एक बार ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि सत्संग नाम है एक दूसरे को समझने का। ये नहीं देखना कि भाई वे बजाने की सारे देवे नाचने, किसी बात को सुनो। इसीलिए कहा है